गुड मॉर्निंग, जय श्री राम दोस्तों। तो आज हमारा डे 4, आज तारीख है 6 नवंबर। तो सारा सामान हमारा तैयार हो चुका है और निकलने की पूरी तैयारी है। पूरा लेट हो चुके हैं, 9:30 बज चुके हैं। अभी हमें नाश्ता भी करना है, बाइकें भी धुलवानी है और ये मेरे पापा भी खड़े हैं। सारे तैयार हो चुके हैं, बस वो 3 जाने हैं, वो अभी तक तैयार ही नहीं हुए हैं। उनको लेट हो जाएगा। पहले हम 2 बाइक लेके जाएंगे, सुपर मीटियोर और हिमालयन 411, वो लेके जाएंगे। अब ये ना सामान नीचे रख के ये सिर्फ नीचे पानी में बजवाएंगे। तो यार अब आज को वेदर दिखाता हूँ। ये ना जॉइंस होटल में रुके हम, वहाँ का वो है टेरेस है। तो यहाँ से पूरा धारचूला दिखता है काइंड ऑफ। और इस सामने ये नदी जा रही है, काला पानी की, काली नदी काली नदी है ये। वो काली नदी के उस पार ये नेपाल है, वो सामने नेपाल है। यहाँ पे जो थाना है ना, थाने से मतलब आप जा सकते हो, पुल बना हुआ, पुल के उस तरफ जा सकते हो। 7:30 से पहले आप जा सकते हो, उसके बाद नहीं जाने की परमिशन नहीं है। वैसे कोई वो डॉक्यूमेंटेशन चाहिए नहीं, वैसे आप जा सकते हो घूमने के लिए, कोई दिक्कत नहीं है। बाइक का पता नहीं, बाइक जाती है नहीं जाती है। बाइक नहीं लेके जाना, बाइक नो कन्वेंस, आप पैदल जा सकते पैदल जा, उसका नहीं पता। हाँ, क्योंकि यहाँ जब पास बनाने के लिए गया था ना, तो थाने में जाके एंट्री करवाई थी, तब उन्होंने बताया कि आप 7:30 से पहले जा सकते हो। आज वेदर इतना अच्छा है, कल इतनी बुरी हालत थी कि वहाँ पे दर्शन करने आर्मी वाले भी थे, उनको भी वो भी जल्दी भाग रहे थे। भी मौसम खराब, गोरीकुंड जाने ही नहीं दे रहे थे ऊपर किसी को। आज मौसम इतना साफ़ है, अभी भी गूंजी है -5 टेम्परेचर। सुबह -9 था, अभी -5 हो गया। लेकिन अब पता नहीं है कि ऊपर क्या हाल है। लेकिन कल तो बस मतलब आ गए, रात को भागे वहाँ से जल्दी। यार ये ना इसका सेंसर भी लूज हो गया मोटर का। कल आते हुए ना बड़ी आवाज़ कर रहा था, हो। इसी को टाइट करने लगे हैं। पकड़ा अच्छा। लूज है, हाँ लूज है यार बहुत ज़्यादा। इसी सिलेंसर को दिक्कत हुई लद्दाख में भी, और ये वाला सही है। ये उस समय भी सही था, ये वाला ये हिल नहीं रहा। बाइकों को हल्का पानी मलवा के चैन लूब हमारे दोनों ख़त्म हो गए। अब इसमें हल्का सा कुछ चैन लूब लेते हैं यहाँ से, वो मारेंगे। हो गया टाइट? हाँ टाइट हो गया बिना। ये मेरे बाइक में ना अभी आवाज़ आनी बंद नहीं हुई यार। ऐसे कोई चीज़ ना रगड़ के चल रही हो। अब बाइक धुलवाएंगे यार, उसी को मैकेनिक को दिखाता हूँ एक बार क्या दिक्कत है। मुझे लग रहा है कोई चीज़ ना कुछ रगड़ता बैरी में ना, जमीन तो रगड़ के बड़ा स्टैंड आगे देखो। पहले स्टार्ट करी बाइक। स्टार्ट कर। इसका पासवर्ड दे दो। वहीं पर वहीं देर
तू चला के देख, ना पता लग, चला के देख। नहीं नहीं उधर पास चेक करना, पैदल चेक करिए नहीं, पूरा उधर ही होता है। उधर पोजीशन चेक कर, इधर में साइड नहीं होती जो उसमें आ रही है, फिर इधर ही हो रहा कोई चीज़। हाँ आ देख यार, टायर खाया था गया, रगड़ इधर ही पै रही है, देख टायर खाया गया। वो तो दिखता पिया। फिर इधर पास ही स्टैंड ਨੂੰ ਚੱਕ ਜਰਾ, स्टैंड ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹਿਲਦਾ ਪਿਆ ਇਦਾਂ। ਵੱਡਾ ਸਟੈਂਡ ਲਾਈਨ ਬੰਦਾ ਵੱਡਾ ਸਟੈਂਡ। ਆ ਲਾਈਟ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਣੀ, ਆ ਹੈਲਮਟ ਇੱਧਰ ਰੱਖ ਦੇਣੀ ਮੰਨ ਲਓ। ਵੱਡਾ ਸਟੈਂਡ ਉਤਾਰ ਕੇ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ। ਟੇਡਾ ਕਰੀਏ ਕਿੱਧਰੇ ਪਾਸੇ, ਇਹਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਦੇਖੀਏ ਕੁਝ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਸਟੈਂਡ ਤੱਕ ਸਟੈਂਡ ਉਤਾਰ ਜਰਾ। तो स्टैंड का बहुत दूर है, जे रगड़ खास दे सिर्फ चैन ही ਉਹਦੇ ਲਾਗੇ ਜਾਂ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਜੇ ਕੁਝ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਪੱਥਰ ਪੁੱਥਰ ਲੱਗੇ ਰਗੜ ਖਾਦੀ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਜੋ ਐਡੀ ਰਗੜ, ਹਾਂ ਕਈ ਵਾਰ ਉੱਥੇ ਟਾਇਰ ਤੇ ਪੂਰੇ ਟਾਇਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਗੀ, ਰਗੜ ਖਾਏਗੀ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ। ਓਏ ਰਗੜ ਪਤਾ ਕਿੱਥੇ ਖਾਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਫਸਿਆ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਜਿੱਥੇ ਨੋਨੀ ਕੋਲ ਫਸਿਆ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਚੌਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੇ। ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਸਕਿਡ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ। ਇਹ ਮੇਰੀ ਰਗੜ ਇੱਥੇ। वो आ गए यार वाइट वॉश करवाने, एनुअली मांगल 450। वाला से पाइप पकड़ ली, खुद ही धो रहे। तो इसकी जो आवाज़ आ रही थी ना, जिसमें से जो आवाज़ आ रही थी ना, वो कड़ की, वो तो अब चलेगी। वो वॉशिंग करने के बाद ही चलेंगे। मेरे ख्याल से मिट्टी के कारण ही था, पूरा भर रखा था भाई। तो सारे क्लीन हो गए, ये भी हो गया, ये भी होगा, ये भी होगा, और लास्ट में सिर्फ मानलन रह गया, उसको करवा के बस चलते हैं। सर वॉशिंग करवा के अब जा रहे हैं आगे। थोड़ी रोड खुली आ जाएगी ना, वहाँ पर जा आवाज़ जो थी ना वो बंद हो गई यार। वॉशिंग के बाद बाइक ना एकदम से ऐसे हो गई जैसे, मतलब जैसे नहा के हम लोग फ्रेश हो जाते हैं ना, वैसे। थोड़ा एंगल हमको होगा, थोड़ा एडजस्ट करना है। थोड़ा ना हेलमेट वैसे डाली हुई जाम हो गया था वहाँ पे, फटाफट जल्दी से। तो मतलब अब चैन की आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो गई है। पहले मुझे ऐसा लगा कि कुछ रगड़ रहा है, अब एकदम से सेट है। अब आगे जाके रोड खुली हो जाएगी ना, तो ग्रीस करेंगे। ग्रीसिंग ली है, लुब्रिकेशन तो मिली नहीं। चल आ चलिए आगे। भाई गर्मी हो गई यार बहुत ज़्यादा यहाँ पे, ऊपर तो ठंड थी। आगे सारे आगे। भाई डिस्कें भी ना मेरी कर रही थी। पहाड़ों में ना अगर बारिश हो तो मेरे हिसाब से ना वॉशिंग करा लेना ज़रूरी है यार, सही है। ये ना पीछे से जो टूल किट है ना, उसके जो है ना पाने पुने वो खड़क रहे हैं। सारी ये खड़क बंद होती है, दूसरी शुरू हो जाती है। ये कालिका में ही पेट्रोल पंप है, इससे आगे कोई पेट्रोल पंप है ही नहीं है। पेट्रोल पंप मिलेगा आपको, पेट्रोल मिलेगा आपको ब्लैक में, वो आपसे 50 रुपये लीटर पर लीटर ज़्यादा लेंगे ऊपर। वो उनका फिक्स नहीं है कोई भी यार। जैसे पंजाबी में कहावत है ना, मुंह देख के चपेट मारते हैं, वो कहानी है उनकी। दे देते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं मिलता है। अगर आपकी टैंकी की रेंज 200 से 250 किलोमीटर है ना, तो आप एक यहाँ से टैंकी फुल कर आप आराम से आप वापस आ जाओगे। साथ में कैरी करने की ज़रूरत भी नहीं है। हमने तो फिर भी 5-6 लीटर कैरी किया था, क्योंकि जीटी का पेट्रोल पम्प छोटा है, लेकिन हमें ज़रूरत पड़ी नहीं है। लेकिन हमने यहाँ आके डाल दिया उसके अंदर। भाई साहब यहाँ पे अपनी गाड़ी लाना ना, गद्दार जो तक लेके आओ। उसके बाद जो हमारा होटल था यश,
उसने मैं बताया कि अगर आप 5 लोग हो ना तो आपको 15,000 रुपये लेंगे। वो 3 दिन रखेंगे ऊपर, गुंजी में स्टे कराएंगे या नबी में स्टे कराएंगे, खाना पीना सब उन्हीं का। पहले दर्शन कराएंगे वो आपको आदि कैलाश के, नेक्स्ट डे कराएंगे आपको ओम पर्वत और लीपू लेक। लीपू लेक में ऐसी स्टोरी है कि अगर तो आर्मी वालों ने जाने दिया तो आप जा सकते। लीपू लेक में जाने के साथ सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि अगर आप टॉप पे हो ना, टॉप पे अगर मिलिट्री वालों ने जाने दिया तो आपको वहाँ पे कैलाश मानसरोवर के दर्शन भी हो जाते हैं, अगर मौसम भी साथ हो। बाकी आपकी किस्मत है यार। ऐसी हमारी जैसी किस्मत थी, आधी 50-50 थी। वैसे हमारा प्रोग्राम था कि आज ऊपर रुकेंगे, कल रात को मतलब ऊपर रुकेंगे, लेकिन नहीं रुक पाए यार। भोले बाबा जो करते हैं अच्छा ही करते हैं यार। अब नेक्स्ट टाइम आएंगे तो ऐसे ही प्रोग्राम आएंगे, इनकी गाड़ी यही लेके आएंगे, यही छोड़ के जाएंगे। 3,000 रुपये पर पर्सन, खाना पीना सब बीच में और स्टे भी बीच में है। मेरे हिसाब से कोई ज़्यादा नहीं है। एक आदमी का वैसे भी 700 से 800 रुपये खाने का डेली का आ जाता है, रहने का, पेट्रोल अलग से। बाकी आप बार्गेनिंग भी कर सकते हो, क्योंकि ये जो रूट पड़ता है टोटल मिला के 300 किलोमीटर के आसपास। आदि कैलाश, धारचूला से आदि कैलाश गुंजी तक वापस, गुंजी से फिर 25 किलोमीटर अपना ओम पर्वत से 16 या 14 किलोमीटर लीप लेक। टोटल मिला के 300 किलोमीटर पड़ता है और 15,000 रुपये ये अपने मुंह से मांग रहे हैं। मैं होटल का नंबर डाल दूंगा आपको, अगर बुक करवाना हो। या और एक भाई साहब का नंबर है, वो जो यहाँ पे पास भी बना देंगे, ये पास भी बना के देंगे। पास के अलग से पैसे लेंगे, अगर आप उनको फ़ोन करोगे तो ये आपका पास भी आपके आने से पहले ही बना देंगे। आप इनको अपना आधार कार्ड, अपनी डॉक्यूमेंटेशन सेंड कर देना और ये आपके आते ही आपका पास रेडी रखेंगे। और सबसे बड़ी चीज़ मैं आपको एक बात बताऊं दोस्तों, कि जब आप यहाँ ना तो वेदर कंडीशन देख के आओ, कि अगर आप इतनी दूर आ रहे हो ना तो आपको भोले बाबा के दर्शन भी होने ज़रूरी हैं। और तो कोई मकसद है नहीं यहाँ, बस उन्हीं के दर्शन का ही मेन मकसद है। तो वो ज़रूर चेक करके आओ, फिर आपकी यात्रा एकदम सुखद मंगलमय। अपना पेट्रोल डलवाने के बाद और सामने वादियाँ देखो, पहाड़ देखो, कितना शानदार है व्यू। अब रोड एकदम मस्त है। और प्लान ऐसा है कि हम लोग जा रहे हैं यहाँ से रुद्रप्रयाग से जाएंगे श्रीनगर से होते हुए फिर ऋषिकेश से हरिद्वार से फिर आएंगे वापस घर, क्योंकि इस तरफ का एडवेंचर हमने कर लिया था। जो था लक्सर, काशीपुर, रुद्रपुर, बनबसा, टनकपुर, चंपावत, ये हमने कर लिया था। ये इस तरफ का रूट, हाँ ये वो उस तरफ का रूट। हमारा घर दोनों तरफ से बराबर ही पड़ रहा है, मतलब बराबर से मेरा मतलब है कि किलोमीटर के, वहाँ पे भी 900 समथिंग है, यहाँ से भी 900 समथिंग है। बस ये है कि थोड़ा सा ये पहाड़ी रूट ज़्यादा है, ये पहाड़ी रूट थोड़ा कम है। ये लगभग 350 किलोमीटर या 400 किलोमीटर के आसपास पहाड़ी रूट है, वो लगभग 230 किलोमीटर के आसपास पहाड़ी रूट है सारा, ये इधर टनकपुर वाला रूट। तो हमने सोचा चलो यार थोड़ा लेट पहुँच जाएंगे घर, आधा 3-4 घंटे का फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि 1 किलोमीटर में यहाँ 4 घंटे मिनिमम लगते ही लगते हैं, आप चाहे जितना अच्छा बाइक चला लो। बातों में सबसे पीछे रह गया मैं, सब भागे आगे। हमारा भी टैंक फुल है, गाड़ी का भी टैंक फुल है, वॉशिंग भी हो गई, चैन साफ भी हो गई और चैन ग्रीसिंग भी हो गई और पेट्रोल भी डलवा दिया। तो यार छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं, चाय वाय पियेंगे और आगे बढ़ेंगे। बढ़िया बाइकें चल रही है, मौसम भी ठीक है, धूप तो हो रखी है, ठीक है मौसम बढ़िया है। दोस्तों यहाँ पे ना हमने चाय पी, चाय पीने के बाद ना अच्छा हुआ हम रुक गए, बाई चांस रुके, कोई ऐसा नहीं प्लानिंग नहीं थी। तो हम लोग वापस जा रहे हैं, ये है ओगला चौक। ओगला चौक से हम जाएंगे लेफ्ट इधर को, ये है, ये रोड जाएगी बागेश्वर, ठीक है। ये डीडी हाट से थल से
उडाली बैंड से बागेश्वर, हमको जाना है रुद्रप्रयाग। तो ये जो छोटी है वो हाईवे था, ये देखो डीडी हाट मुंशियारी थाले 35, तो हम लोग इस तरफ से जा रहे हैं। नहीं तो वापस उधर से जाते तो हम लोग गलती से पिथौरागढ़ पहुंच जाते वापस। रोड छोटी है तो अच्छी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ऐसी है। तो यहाँ पे थोड़ा सा जंगली जानवरों का है, बोलते दिन में निकल जाना, रात में थोड़ा बता रहे हैं पता नहीं है या नहीं, तो भगवान जाने। कहते पहाड़ों में ये दिक्कत तो होती ही है जंगली जानवरों की। ये रोड निकलेगी सीधी बागेश्वर तक, ऐसे ही है। बागेश्वर के बाद रोड बड़ी हो जाएगी। बस इसमें ये है कि बहुत ज़्यादा मोड़ है। ऊपर से आ रहा है ना, तो यहाँ के जो लोकल थे ना, जिन्होंने भाई साहब ने हमें यहाँ का रास्ता बताया था, तो उन्होंने कहा था कि इसका पानी आप पी सकते हो, बहुत अच्छा पानी होता है यहाँ का। तो हम पी भी रहे हैं और भर भी रहे हैं साथ में। भाई साहब ये देखो व्यू पूरा। यार कुछ खाना है, भूख लगी है, कोई ढाबा ढाबा मिल जाए, उसी का इंतजार कर रहे हैं, यहीं मिल जाए कोई। ये आ गया है बेरीनाग में थोड़ा ही दूर है, उसके आसपास ही हैं हम लोग। क्या बात है भाई साहब, यहाँ जो लोग रह रहे हैं ना, क्या शानदार लोकेशन, देखो आप। यार सारा बाइक चलाने के बाद सबको ना भूख लगी थी, तो छोटी सी ब्रेक लिए खाना खाने के लिए। खाना खा चुके सारे, फ्री हो गए और 3 बज चुके हैं। जल्दी जल्दी ये है उडारी पिंड गांव है कोई, वहाँ व्यू चेक करो, ये ढाबे से ऐसा व्यू है। इन्होंने ऐसे बाहरी सीटिंग लगवा रखी है खाने पीने की, और खाना इतना बढ़िया था ना, मज़ा आ गया खा के। चलिए डिस्ट्रिक्ट बागेश्वर यूके उत्तराखंड, बागेश्वर 20-22 किलोमीटर आ गया यहाँ से। ओह सामने बेहतर देखो भाई साहब। अच्छी जगह, तो चलिए निकलिए। बागेश्वर अभी जस्ट बागेश्वर ने क्रॉस किया है, और यहाँ से ना एक रोड ऊपर को गई है, थोड़े पीछे। उसमें मेरा गोप्रो ऑन नहीं था। वो पिंडारी ग्लेशियर 87 किलोमीटर है, शायद मुझे लगता है पिंडारी ग्लेशियर का ट्रैक भी है। डेली लिखा हुआ था पिंडारी ग्लेशियर 87 किलोमीटर। और हम लोग जा रहे हैं ये बैजनाथ से रुद्रप्रयाग, वो लगा है बोर्ड ऊपर कोसानी बैजनाथ 21। अरे पीछे 20 लिखा था, यहाँ आ गए 21 हो गया। 2 किलोमीटर तो हम आ भी गए। कर लिया। अब ये रुद्रप्रयाग की रोड पर आ गए हैं। अंधेरा हो गया है। टाइम कितना ये नहीं पता अभी, मेरे को लगता है 5 के आसपास से ऊपर, 5 से ऊपर होगा टाइम, क्योंकि बैजनाथ जी भी 20 किलोमीटर है बागेश्वर से। अब हम आ गए रुद्रप्रयाग रोड पे, तो बस चल रहे हैं, भगा रहे हैं अच्छे से। रोड सड़क भी खाली है, मतलब ट्रैफिक उतना है नहीं, नॉर्मल ही है। बस लोकली 2 व्हीलर कोई आ रहे हैं। अब अंधेरा हो गया, तो अंधेरे में तो 4 व्हीलर कोई आएगा तो लाइट से मालूम पड़ जाएगा। रुद्रप्रयाग यहाँ से कितना हो मुझे नहीं पता, तो मैप में चेक करना पड़ेगा। चलो दोस्तों आगे कहीं रुकते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ। अंधेरे में तो कोई सड़क ही सड़क दिखेगी आपको, तो कोई व्यू दिखेगा नहीं। तो यार हम ग्वालदम पहुँच चुके हैं। यहाँ लिए हमने छोटी सी ब्रेक, यहाँ भी चाय वगैरह पी है, पकौड़े खाए हैं। तो अभी सोच रहे हैं कि रुद्रप्रयाग रुकेंगे या श्रीनगर जहाँ तक पहुँच सके। श्रीनगर 3 घंटा दिखा रहा है यहाँ से, 130 किलोमीटर। वहाँ रुकेंगे, वहाँ स्टे करके फिर निकलेंगे सुबह अगले दिन के लिए।